डॉक्टर्स की वजह से पेशेंट्स लूज नहीं होते हैं, सिस्टम की वजह से होते हैं। कॉल्स मिस हो जाती हैं, अपॉइंटमेंट्स बुक नहीं हो पाती, पेशेंट्स वेट करते रहते हैं, स्टाफ कंफ्यूज्ड, रिपोर्ट फॉलोअप सब कुछ व्हाट्सएप पे स्कैटर्ड। हेल्थ केयर चल तो रहा है बट ऑर्गेनाइज नहीं है। यहीं पर आती है वैल्यू एआई और सिस्टम्स की। एआई असिस्टेंट ऑटोमेटिकली कॉल्स और व्हाट्सएप पे अपॉइंटमेंट्स बुक करेगा। पेशेंट्स की बेसिक क्वेरी ऑटोमेटिक हैंडल होगी, चाहे वो फीस से रिलेटेड हो, टाइम से या अपॉइंटमेंट से। फॉलो अप रिमाइंडर्स, मेडिसिन, रिविजिट्स एंड रिपोर्ट्स। बैकएंड में कंप्लीट पेशेंट सीआरएम अगर नहीं पता है तो पेज को फॉलो करें, बिकॉज यहाँ पर ये नॉलेज मिलती रहेगी। अपॉइंटमेंट डैशबोर्ड, डॉक्टर वाइज ट्रैकिंग, नो मिस पेशेंट्स, नो कायोस। डॉक्टर की डिग्री होना अलग बात है, बट सिस्टम्स के बिना प्रैक्टिस ग्रो करना इम्पॉसिबल है। हम क्या करते हैं, हेल्थ केयर के लिए कस्टमाइज्ड ऑटोमेशन सिस्टम्स, नॉट जेनरिक टूल्स। क्यूब मूव्स।